एक ऐसा दृश्य है जहां एक व्यक्ति डांजुरेस नदी को पार करने की वीडियो बना रहा है और ऐसा लगता है जैसे प्रकृति उसके चारों ओर खिल रही हो। व्यक्ति की आंखों में उत्साह और साहस की चमक है जब वह डांजुरेस नदी के साहसिक यात्रा की तैयारी कर रहा है। रिवर किनारे पर खड़े लोग बड़ी उम्मीदों और उत्साह के साथ उस साहसी व्यक्ति का स्वागत कर रहे हैं जो नदी पार करने की तैयारी कर रहा है।